Hello, everyone, and welcome to our very first virtual event. Let me start by thanking you all for tuning in. It seriously means a lot to us. Whether you're tuning in from home, the office, or on the go, we promise to make every second worth your time today. Now, this is the moment we've all been waiting for, the moment that will change everything. Why don't we dive right in? When we first started Upstox, we were a small team of just 10 to 12 people, all driven by simple mission to make trading accessible and affordable for everyone. Now, one of the biggest hurdles for retail traders back then was a simple act of opening a DMAT and trading account. It used to be this massive, tedious 30-page process, and we set the standard of the industry by pioneering a completely paperless account opening journey. What seems simple today was a huge challenge 10 years ago. Fast forward to today, and our mission has evolved. Now we want to do more than just make trading accessible. We want to help you, the trader, trade confidently and react quickly to market changes. And most importantly, we want you to trade like a pro. Before we leap into the future, I'd like to rewind a bit into the past where it all started. I grew up in America, where the stock markets always fascinated me. I started trading very young, around the age of 14 or 15, when I experienced the highs and lows of the market firsthand, just like many of you here today. After graduating, I joined a brokerage company in Chicago called Thinkorswim, one of the pioneers and leading trading platforms in the US. Those years were intense yet transformative, filled with invaluable experiences that fueled my passion for trading in the markets. My brother Raghu and I then launched an automated electronic trading desk in Chicago. With access to premium market data feeds, which were typically reserved for institutions, we managed to turn a few thousand dollars into a few billion dollars. In addition to the passion and dedication we had for trading in the markets, one of the key factors behind this success was our access to high-quality market data. Now, while everything was going smoothly, the 2008 financial crash changed it all for many of us. This pivotal moment brought us back to India, and we noticed a huge gap in the markets here. Participation was dominated by the pros, while the few retail traders who were involved had limited access to quality market data, putting them at a serious disadvantage. We knew we had to fix this and made it our mission to level the playing field for everybody. Today, we're about to give you access to the same tick-by-tick data that powered our success. So what is tick-by-tick market data? Well, there are two ways in which brokers get market data feeds from the exchange, which is then displayed on your trading platforms and charting platforms. Most brokers get snapshot data from the exchange. This data is only fetched in packets of five. In contrast, TBT data streams the entire exchange order book, capturing every transaction in real time. This provides unparalleled accuracy, complete market visibility, and no gaps in information. This is the same data that you then see on live charts. That's why, although the candlestick chart made by either data stream looks the same, the one with TBT data is precise to the smallest point. A difference that can then translate into significant financial implications for a trader. Earlier this year, we became the first broker in India to launch TBT-powered charts. And now we are back with a suite of features powered by TBT data. You see, due to the high-definition, full-grain view of TBT market data, there is an entire suite of features we can now launch. Features that were in the past impossible to build and launch. And this is why we are so excited about this new launch. Trading will never be the same again. Introducing TBT Engine. This isn't just an upgrade. It's a paradigm shift in trading technology. Over to the team behind this dream, Puneet and Orpheus, leading pro products at Upstox. They'll walk you through our TBT Engine in detail. थैंक्स रवि, सुपर ग्रेटफुल फॉर दिस अपॉर्चुनिटी. हम सब जानते हैं कि एक ऑर्डर प्लेस करने के लिए दो सबसे पॉपुलर ऑर्डर्स होते हैं, एक लिमिट ऑर्डर और दूसरा मार्केट ऑर्डर.
मैं 2007 से ट्रेडिंग कर रहा हूं और इतने टाइम में मैंने बहुत सारे ट्रेडर्स से बात की है एंड उनके ट्रेडिंग पैटर्न्स के बारे में जाना है, उनकी प्रॉब्लम समझी है और काफी कुछ सीखने को भी मिला है मुझे। बट एक बात जो कॉमन मिली हम सब ट्रेडर्स में, हम सब लोग काफी प्राइस सेंसिटिव है एंड स्लिपेज हमें बिल्कुल पसंद नहीं है। इसके लिए लिमिट ऑर्डर का मार्केट ऑर्डर्स के कंपैरिजन में काफी ज्यादा यूज होता है फॉर एंटरिंग दी ट्रेड। सो क्वेश्चन इज, हाउ डू वी डिसाइड कि किस प्राइस पे लिमिट ऑर्डर प्लेस करना चाहिए हमें? मोस्ट ट्रेडर्स टॉप 5 बिडर्स प्राइस और ओएचएलसी के बेसिस पे अपना लिमिट प्राइस डिसाइड करते हैं, लेकिन क्या ये इंफॉर्मेशन काफी है? शायद नहीं। हमें भी लगा ये इंफॉर्मेशन काफी नहीं है और कुछ मिसिंग है। आज आफ्टर लॉट्स ऑफ रिसर्च, इनसाइट्स एंड हार्ड वर्क, अपस्टॉक इज प्राउड टू इंट्रोड्यूस ऑर्डर फ्लो इनसाइट्स। विद दिस वी आर आंसरिंग क्वेश्चंस लाइक, आपका ऑर्डर एक्सचेंज ऑर्डर बुक में कौन से नंबर पर स्टैंड करता है? यस, वी विल टेल यू द एग्जैक्ट सीक्वेंस वेयर योर ऑर्डर स्टैंड्स इन द एक्सचेंज ऑर्डर बुक। कितने ऑर्डर्स पूरे मार्केट में आपके आगे क्यू में है या आपसे पहले ट्रेड होंगे? फॉर एग्जाम्पल, आपने एक ऑर्डर प्लेस किया है, आप 10th नंबर पे स्टैंड करते हैं और 100 क्वांटिटी है। वी विल टेल यू आपके आगे 10,000 क्वांटिटी खड़ी है, पहले वो ट्रेड होगा उसके बाद आपका ट्रेड होगा। और यही नहीं, हम आपको यह भी बताएंगे आपके लिमिट प्राइस पे उसके नीचे पूरे एक्सचेंज में उस टाइम पे कितने ट्रेड हो चुके हैं। जैसे मैप्स आपको डेस्टिनेशन तक पहुंचाने का टाइम बता देता है तो लाइफ कितनी आसान हो जाती है, वैसे ही यह फीचर आपके ट्रेडिंग डिसीजंस को आसान कर देता है। लेट अस सी हाउ ऑर्डर फ्लो इनसाइट्स वर्क। सबसे पहले देखते हैं डेप्थ रैंक। यह दिखाएगा कि आपका लिमिट ऑर्डर मार्केट में कितने रैंक पे है और यह रैंक रियल टाइम अपडेट होती है बेस्ड ऑन द चेंजेस इन द बिड आस्क। नेक्स्ट इज क्वांटिटी अहेड ऑफ योर ऑर्डर। उसका मतलब आपको ये दिखाएंगे कि आपके लिमिट प्राइस से आगे टोटल कितने शेयर्स क्यू में हैं जो कि आपसे पहले ट्रेड होंगे बेस्ड ऑन द एक्सचेंज प्राइस एंड टाइम प्रायोरिटी। इसके साथ हम आपको यह भी बताते हैं कि अगर आप बाय लिमिट ऑर्डर प्लेस करते हैं और ये कितने परसेंट ऑर्डर आपके लिमिट प्राइस पे या उसके नीचे ट्रेड हो चुका है, या अगर आप सेल ऑर्डर कर रहे हैं तो कितने परसेंट सेल ऑर्डर्स आपके लिमिट प्राइस पे या उसके ऊपर सेल हुए हैं। सिर्फ अपस्टॉक में ही नहीं बल्कि पूरे मार्केट में आज के दिन उस टाइम तक का ट्रेड डेटा हम आपको देते हैं। सिर्फ इतना ही नहीं, ऑर्डर प्लेस करने के बाद हर 15 मिनट में हम आपको नोटिफाई करेंगे अगर आपका ऑर्डर रैंक पीछे चला गया है। यह देख के आप अपने लिमिट प्राइस को आसानी से मॉडिफाई कर सकते हैं। अपस्टॉक्स का ऑर्डर फ्लो इनसाइट इट नॉट जस्ट अ फीचर, यह एक रेवोल्यूशन है जो आप जैसे ट्रेडर्स के लिए बनाया गया है। ट्रेडिंग का फ्यूचर यही है। ओवर टू ऑर्फियस टू टेक अस थ्रू द अदर सेट्स ऑफ फ्यूचर। थैंक्स पुनीत। चलिए सबसे पहले बात करते हैं मार्केट डेप्थ की। नाम तो आपने सुना ही होगा, ट्रेडर्स को दुनिया में दिस इज सुपर इंपॉर्टेंट। तो क्या डेप्थ 5 मार्केट डेप्थ इनफ है आपके लिए? नहीं, सबके लिए तो नहीं। इसको सॉल्व करने के लिए वी आर नाउ ऑफरिंग सिर्फ डेप्थ 5, 10 या 20 नहीं बल्कि डेप्थ 30 तक का मार्केट डेप्थ। अगर आप एक्टिव ट्रेडर है तो आपकी एंट्री डिसीजन के लिए एक कॉम्प्रिहेंसिव व्यू जरूरी है। ये डीपर व्यू आपको बायर और सेलर डिस्ट्रीब्यूशन अलग अलग प्राइस लेवल पे क्लियरली दिखाता है, और ये जरूरी भी है खासकर जब आप वॉलेटाइल इंस्ट्रूमेंट्स जैसे फ्यूचर एंड ऑप्शंस के साथ डील करते हैं। मार्केट डेप्थ की डीपर लेवल से आप सिर्फ प्राइस एक्शंस को बेटर अंडरस्टैंड कर सकते हैं और मार्केट के रियल डायनामिक्स को भी कैप्चर कर सकते हैं। इमेजिन कीजिए आपको एक ब्रॉडर ओवरव्यू मिल रहा है जहां आप देख सकते हैं कि बायर एंड सेलर की लिक्विडिटी कहां और किस लेवल पे प्रेजेंट है। ये डेप्थ ऑफ इंफॉर्मेशन आपको इनसाइटफुल ट्रेडिंग डिसीजन लेने में मदद करेगा, और अपस्टॉक्स के साथ आपको ये पावरफुल टूल मिलेगा जो आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी को नेक्स्ट लेवल पे लेके जाएगा। बट रुकिए, पिक्चर अभी बाकी है। तो सोचिए, जब आप मार्केट डेप दिखते हैं तो क्या आप ये सोचते हैं कि सबसे बड़े क्वांटिटी के ऑर्डर्स कहाँ पे है?
कि आपको लगता है कि वो अलग अलग प्राइजेस पे सैचुरेटेड है। मार्केट डेप्थ आपको एक स्नैपशॉट व्यू देता है जिसमें बाइंग एंड सेलिंग का लिक्विडिटी तो आपको पता चली जाता है। ये एक यूजफुल स्टार्टिंग पॉइंट तो है, लेकिन कभी कभी आपको पूरा पिक्चर तो नहीं दिखाता है। और ये गैप ब्रिज करने के लिए अपस्टॉक्स इंट्रोड्यूस कर रहा है डिमांड एंड सप्लाई जोन्स। तो ये क्या करता है, ये आपको सिर्फ एक जनरल ओवरव्यू नहीं देता, यहां हम मार्केट की पूरी ऑर्डर बुक को स्कैन करते हैं यूजिंग अपस्टॉक्स टीबीटी इंजन और आइडेंटिफाई करते हैं वो 5 प्राइजेस जहां पे सबसे बड़ी क्वांटिटीज के ऑर्डर्स है। और ये आपको मदद करता है आइडेंटिफाई करने के लिए कि मार्केट का फोकस असली में कहां पे है। चलिए थोड़ा समझते हैं। इमेजिन कीजिए आप देख रहे हैं कि एक पर्टिकुलर प्राइस पे बहुत सारे बाय ऑर्डर्स है, तो इसका मतलब ये है कि वहां पे सबसे ज्यादा सपोर्ट हो सकता है। दूसरी तरफ अगर बहुत सारे सेल ऑर्डर है तो ये हो सकता है कि सबसे ज्यादा रेजिस्टेंस वही है। अब इस इंफॉर्मेशन के साथ आप आपके ऑर्डर्स को स्ट्रैटेजिकली प्लेस कर सकते हैं। इस इंफॉर्मेशन को यूज करके आप आपके ऑर्डर के फिल होने के चांसेस को बढ़ा सकते हो बाय रिड्यूसिंग द इंपैक्ट कॉस्ट। तो आज से जब आप मार्केट डेप्थ देखें तो डेप्थ 30 के साथ साथ डिमांड और सप्लाई जोन्स को देखना ना भूलिए। ये आपको एक क्लियर पिक्चर देगा और एक इन्फॉर्म डिसीजन लेने में मदद करेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं जीटीटी ऑर्डर टाइप पे। इसमें एक कॉमन प्रॉब्लम जो ट्रेडर फेस करता है वो है जीटीटी टाइम पे ट्रिगर नहीं होने का। अक्सर ट्रेडर कंप्लेन करते हैं कि उनके जीटीटी ट्रिगर्स मिस हो जाते हैं जबकि रेट आके भी चला जाता है। ये वोलेटाइल मार्केट्स में काफी कॉमन ऑब्जर्वेशन होता है। इसका मेजर रीजन है कि मोस्ट ऑफ द जीटीटी ऑर्डर्स स्नैपशॉट डेटा पे डिपेंड करते हैं जो एक सैंपल्ड इंटरवल पे चलता है। अनलाइक स्नैपशॉट डेटा, टीबीटी मार्केट डेटा का कंटिन्यूअस स्ट्रीम प्रोवाइड करता है जो एंश्योर करेगा कि कोई भी प्राइस मूवमेंट ओवरलुक ना हो और आपका जीटीटी ऑर्डर टाइम पे ट्रिगर हो। है ना अमेजिंग। बैक टू यू पुनीत टू वॉक अस थ्रू द रेस्ट। थैंक्स ऑर्फियस। हे आई एम बैक विद आवर लास्ट एंड येट अनदर एक्साइटिंग फीचर ऑफ द डे। कई बार ऐसा होता है कि आपका ट्रेड एग्जीक्यूट हो गया है पर जिस प्राइस पर ट्रेड एग्जीक्यूट हुआ है वो प्राइस आपको चार्ट में नहीं दिखता है और आपको ये लगता है कि ये ट्रेड हुआ कैसे। टू ब्रिंग ट्रांसपेरेंसी अपस्टॉक इंट्रोड्यूसेस ट्रेड प्राइस चेकर। ये टूल हमारी वेबसाइट पर अवेलेबल है एंड इट्स टोटली फ्री। ऑल्सो द बेस्ट पार्ट इज यू डोंट नीड टू बी द कस्टमर ऑफ अपस्टॉक्स। यस, आपने सही सुना, आप किसी भी ब्रोकर का ट्रेड यहां वेरीफाई कर सकते हैं। सो लेट अस सी हाउ इट वर्क्स। आप अपस्टॉक का ट्रेड प्राइस चेकर टूल में जाके सेगमेंट सिलेक्ट करें, एक्सचेंज ऑर्डर नंबर डालें, उसके बाद अपस्टॉक आपको ट्रेड एग्जीक्यूशन का एग्जैक्ट टाइम एंड प्राइस इंफॉर्मेशन देगा। सिर्फ इतना ही नहीं, दिस गिव्स यू फुल ट्रांसपेरेंसी ऑफ योर ऑर्डर। दैट ब्रिंग्स अस ऑलमोस्ट टू द एंड एंड I would like to call Orpheus and Ravi back to stage. Thank you, Puneet. TBT Engine is just one of the many features we have in store for you. In the last 1 year, we have expanded our product range to include everything you would want and more. Option chain, trailing stop loss, F&O smart lists, GTT orders, futures heat maps, margin pledge for F&O trading, payoff graph, ready-made option strategies, kill switch, FII DII data, news, and many, many more exciting features coming soon. The list is very long. ये सारे फीचर्स के साथ, we aim to give you everything you need to trade right. तो देर किस बात की? Share करो अपने trader group पे, because अब Upstocks Pro है, तो सब मुमकिन है. Thank you so much for being part of this launch. Your presence made this event a true success. We will love to host more such events and launches. Until next time, folks, stay safe and see you soon. Investment in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.